हेलो फ्रेंड, तो ये है बोलेरो BS6 B4 मॉडल है और इसमें फॉल्ट है यूरिया से रिलेटेड DAF एरर का फॉल्ट आ रहा है। तो आइए देखते हैं इसके अंदर फॉल्ट है क्या। ये मैं करता हूँ इस चाबी इग्निशन ऑन। इग्निशन ऑन है। यहाँ देख सकते हैं यूरिया वाली सिंबल कंटिन्यू है। DEF एरर नो स्टार्ट 800 किलोमीटर। गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। तो चेक लैंप नहीं है गाड़ी में, फिर भी आप यहाँ पे यूरिया वाली सिंबल कंटिन्यू है और DEF एरर नो स्टार्ट 800 किलोमीटर ये क्लस्टर मीटर पे शो कर रहा है। यानी 800 किलोमीटर के बाद ये गाड़ी बंद हो जाएगी। 800 किलोमीटर से पहले इसको काम कर लेना है। तो इसे कर लेते हैं एक बार स्कैन। PS70 Pro डायग्नोस महिंद्रा डायग्नोस्टिक बोलेरो पावर प्लस BS6 सिस्टम सिलेक्शन। तो ये देख सकते हैं इसमें 3 फॉल्ट है और तीनों फॉल्ट P2BA7 P2BA7 P2BAF SCR इंस्ट्रूमेंट स्टार्ट इन्फो का ये फॉल्ट बन रहा है। 700 किलोमीटर शो कर रहा है और यहाँ पे 800 किलोमीटर शो कर रहा है। तो ये बोलेरो BS6 का कॉमन फॉल्ट है। ये अक्सर गाड़ियों में आपको देखने को मिलेगा। तो ये कई रीजन से फॉल्ट आ सकता है, तो इसी पे आज हम काम करेंगे। ये देखेंगे ये फॉल्ट कहाँ पे है। तो इसको हमने चेक किया हुआ पहले से। ये इसकी यूरिया वाली पाइप, ये देख सकते हैं ये लीकेज है यहाँ पे। तो यूरिया देख सकते हैं, यूरिया यहाँ पे गिरा हुआ है। तो ये पाइप लीकेज है। तो इस पाइप को बाहर निकालते हैं और देखते हैं न्यू पाइप फिट करते हैं। ये है नया पाइप, देख सकते हैं न्यू महिंद्रा का जेन्युइन पार्ट्स। ये पुरानी वाली पड़ी है यहाँ। अब इसको फिट करते हैं। तो फाइनली देखिए पाइप फिट हो चुका है। ये नई पाइप यूरिया वाली, ये इंजेक्टर से सीधा आपके यूरिया टैंक में, ये देख सकते हैं। टैंक से होते हुए यूरिया माटी है बोलेरो BS6। तो देख लेते हैं फॉल्ट कोड क्या है। इग्निशन ऑन, यहाँ देख सकते हैं अभी भी शो कर रहा है। फॉल्ट कोड क्या जनरेट हो रहा है अभी ये जाएगा नहीं। ये देख सकते हैं अभी भी ये फॉल्ट करंट में। तो फटाफट से इसे कर लेते हैं रीजनरेशन मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, फिर भी एक बार दिखा देता हूँ।
सिस्टम सिलेक्शन, इंजन मैनेजमेंट, स्पेशल फंक्शन और DPF सर्विस रीजनरेशन। कूलेंट टेम्परेचर 75 से ऊपर होना चाहिए, 76 है। ओके, बाकी सब नॉर्मल कंडीशन, चेक प्री कंडीशन में है। स्टार्ट का बटन ऑन है, इसको स्टार्ट कर देना है। RPM देखिए अभी 1 पे है, ये RPM 1 पे है। और जैसे मैं इसे ओके करूँगा, ये रीजन टेस्ट रनिंग में आ गया है। RPM देखिए 2 पे चला गया। तो फिलहाल रीजनरेशन स्टार्ट हो चुका है। अब इसको होने देते हैं स्टार्ट रीजनरेशन। तो देख सकते हैं रीजनरेशन कंटिन्यू चल रहा है। ऐसे तो ये है रीजनरेशन करने का सही प्रोसेस है। तो रीजनरेशन अभी भी कंटिन्यू है, देख सकते हैं। RPM 2 से ऊपर है। एक्सीलेटर पैडल पे देखिए खुद ब खुद ये RPM हाई है। टेस्ट रनिंग में है। तो ये चलेगा अभी कुछ टाइम, होने देते हैं इसे। तो ये देखिए DPF रीजनरेशन कंप्लीट सक्सेसफुली। तो ये हो चुका है कंप्लीट। RPM नॉर्मल कंडीशन में आ गया है। और DEF एरर का यूरिया वाला सिंबल अभी भी स्टेबल है। तो इसको कैसे हटाना, कैसे हटेगा ये भी मैं बताऊंगा आगे। ओके, तो ये देख सकते हैं अभी भी फॉल्ट नहीं गया है। DEF एरर 800 किलोमीटर अभी शो कर रहा है। फॉल्ट कोड भी करंट में है, शायद दिख रहा हो। धूप बहुत ज़्यादा है, देखिए करंट में है फॉल्ट, गाड़ी रनिंग में है। अब देखिए ये अगर कोई दूसरा फॉल्ट होगा तो ये शो कर देगा स्कैनर पे। और अगर सब कुछ ओके रहेगा तो यहाँ से फॉल्ट खुद ब खुद हट जाएगा, ऑटोमेटिक हटेगा फॉल्ट। DEF एरर नो स्टार्ट 800 किलोमीटर शो कर रहा है। गाड़ी चल रही है, रनिंग में है। तो फ्रेंड्स अब बात आती है ये जो DEF एरर नो स्टार्ट 800 किलोमीटर शो कर रहा है। और यूरिया वाली सिंबल भी देख सकते हैं क्लस्टर मीटर पे कंटिन्यू ऑन है। और आपने देखा कि इसमें यूरिया वाली जो हाई प्रेशर पाइप होती है वो लीकेज थी, फटी हुई थी, उसको भी हमने नया डाल दिया है। उसके बाद भी ये यहाँ से मीटर से 100 जो कर रहा है DEF एरर नो स्टार्ट किलोमीटर, ये नहीं जा रहा है। आप स्कैनर पे भी क्लियर करेंगे तो भी ये नहीं जाएगा, कंटिन्यू रहेगा वो, ऐसे आपका करंट में रहेगा फॉल्ट। तो इसको अपडेट करने का तरीका ये है कि आपको गाड़ी को चलाना पड़ेगा, ड्राइव करना पड़ेगा 20 से 25 किलोमीटर। और उसका भी एक थ्योरी ये है कि आपको गाड़ी को चलाना है 40 से 70 के स्पीड में कंटिन्यू 20 से 25 किलोमीटर तक। और उसी बीच में ये अपडेट होगा। देख सकते हैं अभी भी ये शो कर रहा है मीटर पे, आप दिख रहा होगा क्लियरली। ये देखिए DEF एरर नो स्टार्ट 800 किलोमीटर शो कर रहा है। गाड़ी रनिंग में है, चल रही है गाड़ी ये। इसको कंटिन्यू हम लोग चला रहे हैं, ड्राइव कर रहे हैं। तो ये ऑटोमेटिक आप यहाँ से हट जाएगा। जब आप गाड़ी को ड्राइव करेंगे तो यूरिया स्प्रे होता है, जब स्प्रे कई बार हो जाएगा, एक समय है उस हिसाब से वो ऑटोमेटिक यहाँ से मीटर से हट जाएगा। आपको गाड़ी को कंटिन्यू चलाते रहना है। आप देखेंगे ये ऑटोमेटिक हटेगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है
आप बने रहिए वीडियो में, आपको मैं दिखाने का पूरा प्रयास करूँगा कि ये आपका बिना कट का वीडियो यहाँ से DAP एरर का सिंबल हटते हुए मैं दिखाने का कोशिश करूँगा। तो वीडियो में बने रहिए आप, आपको दिखेगा, बिल्कुल क्लियरली दिखेगा कि वो ऑटोमेटिक हट रहा है यहाँ से। आप इसको जितना भी क्लियर करते रहेंगे ये नहीं हटेगा, क्लियर करने से ये नहीं जाता है। इसके लिए आपको ड्राइव करना पड़ेगा गाड़ी को, वो भी 40 से 70 की स्पीड में चलना है, 20 से 25 किलोमीटर तक इस हिसाब से चलना है, गाड़ी को चलाना है। तो और कई भाई लोग बहुत परेशान रहते हैं इस फॉल्ट को लेके। ये जो आपने जो भी फॉल्ट शो कर रहा था, हमें मिला भी फॉल्ट, पाइप लीकेज था उसको भी हमने डाल दिया, फिर भी ये फॉल्ट नहीं जा रहा है। ये कई लोगों का, अक्सर लोगों का कंप्लेन होता है, ज़्यादातर लोगों का, जो नए भाई हैं वो परेशान रहते हैं। तो उनके लिए ये बेस्ट वीडियो है, नॉलेजफुल वीडियो। आप इसको देखकर समझ जाएंगे, जो कन्फ्यूज़न है आपका दूर हो जाएगा। तो बने रहिए वीडियो में, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। आप देखेंगे रनिंग में है, गाड़ी चल रही है। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है, ये आप देखेंगे बिल्कुल ये सामने से आप लाइव आपको हटते हुए मैं दिखाऊंगा। मैं कट नहीं करना चाह रहा हूँ वीडियो को, कट कर दूंगा तो लोगों के मन में कई तरह का हो जाता है कि भाई साहब ने कुछ और किया होगा, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि बिल्कुल सामने दिखाऊं इसको। तो बने रहिए वीडियो में, आपको देखने को मिलेगा ये चीज़ सामने से हटते हुए, ये एरर को हटते हुए। जो एरर आपका सामने बन रहा है मीटर पे, DAP एरर नो स्टार्ट 800 किलोमीटर का शो कर रहा है ये। और यूरिया लाइट भी देख सकते हैं, ऑन है, वो ऑटोमेटिक हटेगा। ये देखिए हट गया, ये देखिए चला गया है, ये ऑटोमेटिक गया है। इसमें किसी तरह का किसी ने कुछ नहीं किया, ये ऑटोमेटिक ड्राइव करने पे ही हटेगा। और ये देखिएगा स्कैनर पे मैं दिखा रहा हूँ आपको, करंट में है फॉल्ट। इसको एक बार मैं बैक करके रिफ्रेश करूँगा, ये देखिए हिल्ड में चला गया। सारे फॉल्ट हिल्ड में गए हैं, तीनों एक साथ। ओके फ्रेंड्स, तो बिल्कुल मैंने दिखाया आपको वीडियो बिना कट किए, कंटिन्यू। ये आपको लाइव में दिखाया हूँ वीडियो, नो स्टार्ट, डू नॉट स्टार्ट का फॉल्ट हटते हुए क्लस्टर मीटर से। और आपको मैं कस्टमर रिव्यू भी दूंगा, कस्टमर से भी बात करूँगा, पीछे बैठे हैं, उनको भी हम लोग कितने किलोमीटर तक गाड़ी चलाए हैं बात करते हैं उनसे। कितने किलोमीटर तक गाड़ी चलने के बाद ये यूरिया वाली सिंबल यहाँ से गई है। ओके, ताज भैया बैठे हैं पीछे। भैया कितना किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है तब जाके ये लाइट गया है? करीब 20 किलोमीटर भैया। तो 20 किलोमीटर गाड़ी चलने के बाद ये लाइट गई है, तो ये अपने आप नहीं जाएगा लाइट, इसको गाड़ी को आपको रनिंग करना पड़ेगा। रनिंग करते ही समय ये अपडेट होगा, वहीं पे ये ऑटोमेटिक लाइट चली जाएगी। ओके सर। ओके सर, ठीक है फ्रेंड, तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक पे। ओके, तो लाइक करिए, शेयर करिए दबा के।